दोस्तों, जंगल में जहां जानवर एक दूसरे के जानी दुश्मन होते हैं, वहीं कई जानवर ऐसे भी हैं जो कि दूसरी प्रजाति के जानवरों के साथ दोस्ती रखना पसंद करते हैं। लेकिन जंगल में सांप एकमात्र ऐसा जीव है जिसके कोई दोस्त नहीं है। हर जीव सांप से सिर्फ नफरत ही करता है। वैसे तो सांप का सबसे बड़ा दुश्मन नेवले को माना जाता है, लेकिन आसमान में उड़ने वाले बाज से लेकर हनी बैजर तक सब सांप के दुश्मन है। ये सांप को देखते ही उसे खा जाते हैं। इस लिस्ट में इंसानों का नाम भी शामिल है जो सांप को देखते ही उसे मार डालते हैं। फैक्ट नंबर 2, क्या आपको पता है कि मेंढक एक ऐसा जीव है जो अपनी त्वचा का इस्तेमाल पानी पीने के लिए करता है? मतलब मेंढक पानी में रहते हुए कभी अपने मुंह से पानी नहीं पीता। फैक्ट नंबर 3, हर साल लोग सांप से ज्यादा मधुमक्खियों के हमले से अपनी जान गंवा देते हैं। वैसे क्या आपको कभी मधुमक्खी ने काटा है? कमेंट में जरूर बताना।